तो सामने का व्यू देखो, एक बाइक फंसी हुई है, बाइक के चक्कर में टेम्पो फंसा, टेम्पो के चक्कर में हम फंसे हुए हैं, और सबके चक्कर में सब फंसे हुए हैं, सब बैठे हुए हैं यहाँ पे। अगर ये ब्लॉग हिट नहीं ना हुआ, कसम से कह रहा हूँ, इतनी भाई लोग शेयर कर देना बस। गाइस गाड़ी वहाँ फंस गई है, उसने अपने पैसेंजर्स को उतार दिया है, बट गाड़ी नहीं निकल पा रही। तो बाइक का देखेंगे, बाइक का क्या बनता है। सो लेट्स सी। सो गाइस साहिल की बाइक हो चुकी है स्टक। बाइक एक गिर गई, मेरी गिरने वाली है। थैंक यू। एक सेकेंड। मेरे को लगा वहां स्टक हो रही है, वहां से निकल गई। कोई नहीं, ऐसे निकालो। हाँ, जहाँ जहाँ आपको पत्थर दिख रहे हैं ऐसे निकालो। यश, अभी आपने देखा वीडियो में कैसे हमने वाटर क्रॉसिंग की। सांस चढ़ रही है यहाँ पे इतनी, बहुत ही टफ था। 3 बार बाइक फॉल होने से बची है, इसलिए बची है क्योंकि बाकी राइडर्स जो वो सामने आपको दिख रहे हैं, 4 से 5 लोगों ने हेल्प करी है बाइक निकालने में। भाई एक्सट्रीम लेवल की राइड है ये। मैं सबसे रिक्वेस्ट करता हूँ
काइंडली सोलो मत आओ। अगर आप सोलो आ रहे हो तो रास्ते में किसी की कंपनी बना लो। ऐसा है कुछ नहीं कि बड़ा टफ था, बट ये है कि बाइक फॉल हो जाए तो आपसे उठाई तो जाएगी नहीं, क्योंकि आपकी बाइक पे पूरा लगेज फुल है। सो गाइस, मिलते हैं थोड़ी देर में। वाटर क्रॉसिंग हो रही है। ये जो सामने मेरे राइडर्स आप देख रहे हो, इन्हीं की हेल्प से हम बाइक को बाहर निकाल पाए हैं। एटलीस्ट मेरे साथ 4 या 5 लोग थे जिन्होंने मेरी बाइक को बाहर निकालने की कोशिश की, और ये सामने जो लोग बैठे हैं। डे 5 पूरा वाटर क्रॉसिंग के नाम 3 बार बीच में बाइक फॉल हुई है, और इतनी सांस चढ़ गई थी मेरे को एकदम। एक टाइम तो मेरे को लग रहा था मैं बाइक को फॉल कर दूं और खुद पीछे हट जाऊं। लोगों ने हिम्मत दी, सबने साथ दिया तो बाइक निकाल सके हैं। बट सच में इट वाज एक्सट्रीम। सांस पूरी तरह, मैं क्या बोलूं, मेरे से बात नहीं हो रही थी उस टाइम पे। कसम से आज तो वॉट लग गई। जूते पूरे गीले हैं, पैंट पूरी गीली है, जैसे कि आप देख सकते हो। हालत ख़राब है। पीछे एक बाइक और फंस गई है। चलो कोशिश करेंगे, इनकी भी हेल्प करेंगे। Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. तो दोस्तों, अभी तक कोई ऐसी डेस्टिनेशन आई नहीं जहां हम थोड़ा रुक के स्टे कर सके आराम से। अभी बहुत थक चुके हैं, बस रोड आने का इंतज़ार कर रहे हैं कि कब सड़क मिल जाए। सुबह से चले, सड़क एक बार देखी तक नहीं। आप देख सकते हो तीन बार बाइक स्लिप हो गई है वहाँ पे फॉल पे। अब इतनी हिम्मत नहीं है कि बाइक को उठाया जाएगा। हमें लगता है बड़ा आसान, हम निकाल लेंगे बाइक को यूं करके, बट इतना आसान था नहीं। मैंने ले में 2-3 बार राइड किया है, 4 बार किया है, बट वाटर क्रॉसिंग भी करी है। बट ये अलग ही लेवल की वाटर क्रॉसिंग है, पता नहीं कैसा है। एकदम से बाइक के नीचे पत्थर आ जाते हैं, पत्थर स्किड करता है, बाइक का टायर धंस गया, पीछे से बाइक खड़ी। ओह माय गॉड। यहाँ कभी आप देख सकते हो मेरे सामने का व्यू। तो दोस्तों, अभी हम पहुंचे हैं बाटल। इस जगह का नाम है बाटल। तो हमें ये बोला गया है कि चंद्रता लेक अब हम नहीं कर पाएंगे, क्योंकि 6 बजे के बाद चंद्रता लेक को छोड़ते नहीं हैं। तो दोस्तों, अभी हम चढ़ रहे हैं कुंजुन पास की चढ़ाई, जो काफ़ी स्टीप है और रोड भी बड़ा ऑफ साइड ऑफ रोडिंग है। अपडेट यही है कि अब जो हमें रुकना कहीं नहीं है, बस अपने शूज़ चेंज करने हैं या सॉक्स चेंज करनी है, क्योंकि पाँव में बहुत ठंड चढ़ रही है अभी।
वाटल को अभी हमने क्रॉस किया है। अभी आएंगे हम कुंजुन टॉप पे। जब टॉप पे पहुंचते हैं फिर मिलते हैं आपसे। ये एंट्री पॉइंट है चंदर लेक के लिए, जहाँ से चिनाब का ओरिजिन होता है। और हम अभी इस रोड पे नहीं जा रहे, क्योंकि अगर हम यहाँ जाएंगे तो फिर हमें काजा में एंट्री नहीं मिलेगी। तो हम एक्चुअली लेट हो चुके हैं। सो हम ये प्लान कर रहे हैं चेंज और निकल रहे हैं काजा के लिए। दोस्तों मैंने आपसे एक बात शेयर करनी है रिगार्डिंग हिमालयन को लेके। हिमालयन में जो सबसे बड़ी दिक्कत है वो ये है, ये लोग हमारे साथ कॉक्सर से निकले थे और अभी हम कुंजुन पास की ओर बढ़ रहे हैं और इनकी बाहर रास्ते में हो गई पंचर। तो पंचर होने का ऐसा है कि हिमालयन का ऐसा है, यहाँ अगर बाइक पंचर हो जाए, ये इसमें ट्यूबलेस टायर नहीं है। ट्यूबलेस टायर ना होने के कारण आपको बाइक जो है लोडेड करनी पड़ेगी। और ये मेरे साथ उत्तराखंड की राइड में हुआ था। मैं तब था जलंधर में और रात को 1:30 बजे मेरी बाइक पंचर हो गई थी। तो मैंने बाइक की ना RAC करवा रखी है, रोड साइड असिस्टेंस। तो उससे हुआ क्या कि मुझे ये बेनिफिट हो गया कि क्रेन जो थी वो मेरे को लेने आ गई और मेरी बाइक को लोड करके क्रेन ने मेरी डेस्टिनेशन थी वहाँ पहुँचा दिया था। रात को 1:30 बजे वो आए थे। सर्विस गुड थी। बट अगर आप ये सोचिए, अब जैसे ये ऑफ लोकेशन है, यहाँ अगर बाइक पंचर हो जाए तो रॉयल इनफील्ड वालों को कैसे कांटेक्ट किया जाए, ये समझ से बाहर है। तो ऐसा है कि जैसे बनेले में या अदर कंपनीज़ में बाइक्स आती हैं, स्पाइक्स टायर में होते हैं बट ट्यूबलेस रहता है। तो अगर ऐसा हिमालयन में आ जाए तो बड़ा अच्छा रहेगा, क्योंकि फिर अभी क्या खतरा, अभी मेरे को क्या था कि अभी मैं नीचे से जब बाटल से चढ़ा हूँ तो मुझे लग रहा था मेरे टायर में हवा कम है और मुझे यही डर सताया जा रहा था कहीं मेरी बाइक पंचर ना हो जाए। अदरवाइज़ बाइक के लिए मैं बोलूँगा बढ़िया बाइक है, सब कुछ बढ़िया है, इसका बैलेंस बढ़िया, सब कुछ बढ़िया। बट वही बात है, अगर पंक्चर हो जाए तो फिर तो दिक्कत है इसमें। दोस्तों अभी आ चुके हैं हम कुंजुन टॉप पे और रियली इतना थक गया हूँ कि बाइक चलाने का बिल्कुल मन नहीं है, क्योंकि हाथों में बहुत ठंड लग रही है। फ्रेंड्स आगे चले गए, अभी रुक भी नहीं सकता, शूज़ गीले हैं भाई। अब कहीं रुक के ग्लव्स डालूंगा भाई, बहुत ठंड है, इतनी बर्फीली हवा चल रही है, क्या बताऊं मैं आपसे। ये टॉप आ गया है कुंजुला पास का। दोस्तों एक बात और, प्लीज़ वीडियो को शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। हमें बूस्ट आता है ऐसे पहाड़ों पे। आप लाइक करेंगे, आप कमेंट करेंगे, हमें बूस्ट होगा कि आपने वीडियो देखा और लाइक किया, कमेंट किया। सो प्लीज़ फिर से एक बार बोल रहा हूँ, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को शेयर ज़रूर करें। थैंक यू। एक नया रास्ता है, ऑफ रोड लेंगे, ये आपके साथ ऑफ रोड देखते हैं। अभी हिमालयन बनी जिसके लिए मैं सैडल करके बाइक चला रहा हूँ अभी। एक बाइक स्टक हुई है, मंच धक्का लगा रहा है उसको। चढ़ गई हिमालयन गिर गई थी, बच गए बाल। अरे भाई रोक मत। हा सीन बन जाना था अभी। भाई रोड है ही नहीं, आप देख सकते हो, रोड है ही नहीं, बस पहाड़ के बीच में ही है।
सो हम भी प्रेयर करेंगे कि हमारी बाइक में और हम में ठीक ठाक घर पहुंच जाएं। बड़ी मानता है यहाँ पे ताशी ने, अगर किसी ने अच्छा बोला तो ज़रूर करेंगे। सो गाइस, ये है कुंजुम पास। अभी आपसे मिलते हैं, पहले यहाँ पे प्रेयर करके आते हैं। आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत है। अल्टीमेट। भाई ठंड बहुत ज़्यादा है। तिब्बतियन टेम्पल है ये। सो गॉड, हम में और हमारी बाइक में कोई इस राइड में कोई दिक्कत आए ना, बस यही आपसे प्रेयर करते हैं, सब ठीक ठाक रखना। सब कुशल मंगल रखना भाई। सो गाइज, अभी हम पहुंच चुके हैं लोसर में। रात के बज चुके हैं 9:30। तो अभी हमने मंगवाया है एक तुप्पा खाने के लिए। और आज जो ट्रैवलिंग रही है, डे 3 से डे 5 था ना, जो वो ज़्यादा हेक्टिक रहा आज हमारा। इतना हेक्टिक रहा कि मतलब कि हम बता नहीं सकते। हमने आज कोई कैंपिंग नहीं की। अपने सामान अपने जो थे बाइक से नहीं हमने वहाँ पे खोले हैं। सीधे ऊपर एक लोअर एक टी शर्ट लेके आए हैं, सीधा सो जाएंगे। आज ब्लॉग को यहीं करेंगे एंड। गुड नाइट, बाय बाय, क्योंकि बहुत थक चुके हैं आज, बहुत ज़्यादा ऑफ रोडिंग करी है।